अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सैयद मजहरुल्लाह हुसैनी। शिफा क्लिनिक वरंगल यूट्यूब चैनल में आपका फिर से वेलकम करता हूं। आज मैं इस वीडियो में इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने वाली शिफा हर्बल टॉनिक के बारे में बताने जा रहा हूं। हमारे जिस्म का इम्यूनिटी सिस्टम यानी क़ुव्वत मदाफ़त हमारे बीमारियों से लड़ने के ख़िलाफ़ मदद फ़राहम करती है। जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, इन पर मुख्तलिफ़ बीमारियां जल्दी हमला आवर हो जाती है, जबकि मज़बूत क़ुव्वत मदाफ़त वाले लोग बीमारियों पर जल्द काबू पा लेते हैं। बीमारियों से बचने के लिए और इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने के लिए चंद जड़ी बूटी के इस्तेमाल से एक हर्बल टॉनिक बनाए हैं, जिससे हम कई बीमारियों से बच सकते हैं और क़ुव्वत मदाफ़त भी बढ़ती है। इस टॉनिक से सर्दी, खांसी, गले में दर्द में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जिसको भी सर्दी खांसी ना हो, वो भी इस टॉनिक को इस्तेमाल करके कई बीमारियों से बच सकते हैं। इस्तेमाल करने का तरीक़ा नोट करें। बड़ों के लिए सुबह 10 ml, शाम में 10 ml गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। बच्चों को 5 साल के ऊपर वाले बच्चों को सुबह 5 ml, शाम में 5 ml गर्म पानी के साथ दे सकते हैं। इस टॉनिक को पिलाने से कई बीमारियों से बच सकते हैं। वायरस से बचाव होता है। सर्दी, खांसी, गले का दर्द और बुखार से भी हम बच सकते हैं। इस टॉनिक को हासिल करने के लिए शिफा क्लिनिक एलबी नगर वरंगल और शिफा क्लिनिक रायपुरा नोमानिया मस्जिद लेन पर आकर इस टॉनिक को हासिल कर सकते हैं।